A very good morning to you all. Today I am again here with you with our new chapter, The Little Girl, which is written by Catherine Mansfield. I will tell you something about the writer. Catherine Mansfield was a prominent New Zealand modernist short story writer. She was born and brought up in a colonial New Zealand. She wrote under the pen name Catherine Mansfield. There is a theme of this story also. In The Little Girl by Catherine Mansfield, we have the theme of fear, control, freedom, independence, acceptance, compassion and change. Now you will think, what is the story where the theme is so long? In this chapter, fear is also here, freedom is also here, change is also here, compassion is also here. So now I'm going to tell you the outline of this story. Then this story is about the relationship between a strict father and his daughter. Initially, the father is shown as very hardworking and a strict disciplinarian, showing his anger when the daughter puts an obstacle in his work without knowing it. However, in the end, the girl's perception of her father changes when her mother is hospitalized and her father takes care of her in love and sympathy. With love and sympathy. And there are two main characters in the story. First one is Kezia, who is little girl. Kezia, she's the daughter who is very afraid of her father. At the beginning, Kezia's perception changes at the end due to care taken by her father in the mother's absence. And second main character is her father, a hardworking and strict disciplinarian whose tender side is revealed at the end of the story. Tender side means soft corner of her heart, of his heart is revealed at the end of this story. Now I'm going to read the story. Before you read, do you feel you know your parents better now? क्या आपको ऐसा लगता है आप अपने parents को जो है आप बहुत अच्छे तरीके से जानने लगे हो? Then when you were much younger, जब आप छोटे थे उससे कहीं ज़्यादा अच्छे तरीके से. Perhaps you now understand the reasons for some of the reactions and used to upset you earlier. शायद आप बड़े हो गए हैं तो उनके बारे में उनके उन reasons का आपको पता चल गया होगा. उन्होंने कुछ strict actions लिए हैं आपके against, तो आपको उन सब जिनसे आप बड़े upset हो जाते थे, लेकिन अब आपको पता चल गया होगा कि वो लेना उनके लिए कितना ज़रूरी था, वो किस situation में जो है उन actions को लेते थे. This story about a little girl whose feelings for her father change from fear to understanding will probably find an echo in every home. ये भी स्टोरी जो है एक ऐसे ही छोटी लड़की की है जिसके फीलिंग्स जो हैं अपने पिता के लिए चेंज होती हैं एक टाइम के बाद, और जो पहले अपने पिता से डरती थी अब वो उनको समझना शुरू कर देती है. और शायद ऐसी सिचुएशन जो हर घर में देखने को मिल सकती है. कई बार फादर जो है ज़्यादा डिसिप्लिनेरियन और स्ट्रिक्ट होते हैं तो बच्चे उनको जो है कुछ अलग ही साइड जो है से देखना शुरू कर देते हैं. सो आई एम गोइंग टू रीड द स्टोरी. टू द लिटिल गर्ल ही वॉज अ फिगर टू बी फियर्ड एंड अवॉइडेड. उस छोटी बच्ची के लिए अपने फादर कैसे थे? ही इज़ यूज फॉर हर फादर. अपने फादर एक ऐसे फिगर थे, एक ऐसी पर्सनैलिटी थी जिनसे जो है हर कोई डरता है और जिनको अवॉइड कर देना चाहिए, जिनसे जितना बचा जा सके बचना चाहिए. एवरी मॉर्निंग बिफोर गोइंग टू वर्क ही केम इन टू हर रूम एंड गेव हर अ कैजुअल किस. हर सुबह अपने काम पर जाने से पहले वो हमेशा उसके रूम में आते और उसको जो है एक किस करते. टू विच शी रिस्पोंडेड विद गुड बाय फादर. और वो उसके रिस्पॉन्स में हमेशा क्या बोलती थी? गुड बाय फादर. एंड ओ देयर वॉज अ ग्लैड सेंस ऑफ रिलीफ व्हेन शी हर्ड द नॉइज ऑफ द कैरिज ग्रोइंग फेंटर एंड फेंटर डाउन द लॉन्ग रोड. और उसको रिलैक्सेशन वाली फीलिंग कब आती? बड़ी खुश हो जाया करती थी वो जब उसको ये महसूस होता कि उसके फादर जो है अपनी गाड़ी लेकर के बहुत दूर जा चुके हैं. शी हर्ड द नॉइज ऑफ द कैरेज कार ग्रोइंग फेंटर एंड फेंटर ग्रोइंग स्लो.
डाउन द लॉन्ग रोड. इट मीन्स जब उसके फादर जो है गाड़ी स्टार्ट करके और काफ़ी दूरी पर जा चुके होते और उनकी गाड़ी की आवाज़ आना बंद हो जाती तो उसको बड़ा रिलैक्स महसूस होता था, बड़ी खुश वो महसूस करती थी अपने आप को. इन द इवनिंग व्हेन ही केम होम शी स्टूड नियर द स्टेयरकेस एंड हर्ड हिज लाउड वॉइस इन द हॉल. और जब शाम को वो वापस लौट के आते तो वो स्टेयरकेस के पास सुन करके उनकी तेज़ आवाज़ को सुनती थी. वो हॉल में जो है बहुत तेज चिल्लाते थे, ब्रिंग माई टी इन टू द ड्रॉइंग रूम, मेरी चाय लेकर के आओ ड्रॉइंग रूम में. हैजंट द पेपर कम यट, अब तक पेपर भी नहीं आए हैं. मदर गो एंड सी इफ माई पेपर्स आउट देयर एंड ब्रिंग मी माई स्लीपर्स. और उसकी माँ को बोलते जाओ और देखो मेरा पेपर कहाँ है और मुझे मेरे स्लीपर्स ला करके दो. केजिया मदर वुड कॉल टू हर. अब केजिया की माँ जो है उसको बुलाती थी, केजिया इफ़ यू आर अ गुड गर्ल यू कैन कम डाउन एंड टेक ऑफ फादर्स बूट्स. और उसको कहती कि तुम एक अच्छी लड़की हो तो तुम जल्दी से आओ और अपने पापा के बूट, अपने पापा के जूते जो है उतार दो. स्लोली द गर्ल वुड स्लिप डाउन द स्टेयर्स. धीरे धीरे वो लड़की जो है सीढ़ियों से नीचे आती, मोर स्लोली स्टिल अक्रॉस द हॉल, और बहुत ही ज़्यादा धीरे धीरे जो है हॉल में जाती एंड पुश ओपन द हॉल से जो है गुजर करके ड्राइंग रूम में जाती दरवाजे पर. बाय दैट टाइम ही हैड हिज स्पेक्टेकल्स ऑन एंड लुक्ड एट हर ओवर देम इन अ वे दैट वाज टेरिफाइंग टू द लिटिल गर्ल. और उस टाइम तक क्योंकि वो बहुत धीरे धीरे जो है स्टेयरकेस से उतर करके हॉल से गुजरती हुई ड्राइंग रूम के दरवाजे तक पहुंचती, उस टाइम तक उसके फादर का गुस्सा जो है बहुत ज़्यादा बढ़ जाता था और वो अपने चश्मे में से जो है उसको इस तरह से देखते हुए दिखाई देते थे, जो कि उनका देखने का तरीका बहुत ही ज़्यादा डरावना था, टेरिफाइंग था, भयानक था. विल केजिया हरी अप एंड पुल ऑफ दीज बूट्स एंड टेक देम आउटसाइड. हैव यू बीन अ गुड गर्ल टुडे, आई डोंट नो फादर. और उसके फादर उसको क्या कहते हैं, अरे अच्छा केजिया जल्दी आओ, मेरे जूते उतार करके इनको दूर रख दो और तुम आज एक बहुत अच्छी लड़की बन गई हो. आई डोंट नो फादर. और फिर वो जो है स्टेमरिंग वॉइस हकलाते हुए बोलती, आई डोंट नो फादर, मुझे नहीं पता. यू डोंट नो, इफ़ यू स्टटर लाइक दैट मदर विल हैव टू टेक यू टू द डॉक्टर. और जो है उसके फादर उसकी की नकल करते, उसको इमिटेट करते और उसी लैंग्वेज में बोलते, क्या तुम नहीं जानती कि तुम अच्छी लड़की हो या नहीं. और इफ़ यू स्टटर, स्टटर मीन्स रेपिटेशन ऑफ साउंड, लगातार जो है ऐसे साउंड्स को रिपीट करती रही, स्टैमरिंग करती रही, तो तुम्हारी मदर तुम्हें जो है डॉक्टर के पास लेकर के जाएंगी. शी नेवर स्टटर्ड विद अदर पीपल. वो दूसरे लोगों के सामने कभी भी ऐसे नहीं हकला के बोलती थी, रिपीट करती थी साउंड्स को. हैड क्वाइट गिवन अप इट अप बट ओनली विद फादर बिकॉज देन शी वॉज ट्राइंग सो हार्ड टू सी द वर्ड्स प्रॉपरली. लेकिन अपने पिता के सामने जो है वो ऐसे ही जो है वर्ड्स को रिपीट करके बोलती थी. इट मीन्स शी वॉज वेरी फियर्ड विद हर फादर. बहुत ज़्यादा डरी रहती थी अपने पापा से और वो बहुत ज़्यादा कोशिश करके जो है बोलती थी अपने पापा के सामने, ताकि वो जो है हर सेंटेंस को प्रॉपरली बोल सके. What's the matter? What are you looking so dashed about? क्या बात है, तुम इतनी जो है unhappy क्यों दिख रही हो. Rashed means unhappy. Mother, I wish you taught this child not to appear on the brink of suicide. Here, Kezia, carry my tea cup back to the table carefully. Now, her father says to her mother that I wish you taught this child not to appear on the brink of suicide. मैं आशा करता हूँ कि तुमने शायद जो है इस बच्चे को सुसाइड की पोजीशन पे आना ना सिखाया हो. ये किस तरह से डरी रहती है, इसको बोलना नहीं आता, ये क्या है. वो बड़े अनहैप्पी हो जाते हैं उसका ये बिहेवियर देख करके अपनी बच्ची का. हेर केजिया कैरी माई टी कप बैक. अरे केजिया मेरे चाय का कप वापस ले जाओ और इसको जो है टेबल पर सावधानी से रख दो. ही वॉज सो बिग. उसके फादर जो है उनकी अब उनकी फिजिकल अपीयरेंस के बारे में बताया गया है कि वो बड़े बहुत ही ज़्यादा लंबे थे. हिज हैंड्स एंड हिज नेक स्पेशली हिज माउथ. उनके हाथ भी काफ़ी बड़े थे, उनकी गर्दन भी बहुत बड़ी थी, स्पेशली हिज माउथ. उनका मुंह जो है वो बहुत ज़्यादा बड़ा था. व्हेन ही यॉन्ड जब वो उबासियाँ लेते थे. थिंकिंग अबाउट हिम अलोन वॉज लाइक थिंकिंग अबाउट अ जायंट. और जब वो अकेले में उनके बारे में सोचती थी तो ऐसा सोचती जैसे वो एक कोई जॉइंट हैं. जॉइंट मीन्स कोई राक्षस है, शैतान है.
On Sunday afternoons, grandmother sent her down to the drawing room to have a nice talk with father and mother. Sunday afternoons, हर संडे छुट्टी के दिन जो है उसकी ग्रैंड मदर दादी माँ उसको जो है ड्राॅइंग रूम भेजती थी ताकि वो अपने फादर और मदर के साथ बातचीत कर सके. बट द लिटिल गर्ल ऑलवेज फाउंड मदर रीडिंग एंड फादर स्ट्रेच्ड आउट ऑन द सोफ़ा. लेकिन उस लड़की को हमेशा क्या दिखाई देता था, उसकी मम्मी जो है हमेशा वो कुछ पढ़ती रहती थी और फादर जो है सोफे पर पूरी तरह से फैले हुए रहते थे. हिज हैंकर चीफ ऑन हिज फेस, उनका जो रुमाल होता था वो उनके चेहरे पर ढका रहता था. हिज फेट ऑन वन ऑफ द बेस्ट क्वेश्चंस, उनके पैर जो है किसी अच्छे से क्वेश्चन के ऊपर होते थे. स्लीपिंग साउंडली एंड स्नोरिंग, और बहुत गहरी नींद में जो है खराटे लेते हुए सोते हुए मिलते थे. शी सेट ऑन अ स्टूल ग्रेवली वॉच्ड हिम अंटिल ही वॉक एंड स्ट्रेच्ड एंड आस्क द टाइम देन लुक्ड एट हर. वो जो है स्टूल पे बैठ जाती थी और बड़ी सीरियसली उनको देखती रहती थी जब तक वो उठ नहीं जाते. एंड स्ट्रेच्ड मीन्स दैट आई टोल्ड यू अर्लियर, स्ट्रेच मीन्स फैले हुए रहते थे. एंड आस्क द टाइम, और टाइम पूछते थे, देन लुक्ड एट हर, और फिर उसकी तरफ देखते थे. डोंट स्टेयर सो केजिया, यू लुक लाइक अ लिटिल ब्राउन मॉल. और उसके फादर उसको फिर क्या बोलते थे, ऐसे मत देखा करो केजिया, ऐसे मत ताको, तुम एक उल्लू की तरह नजर आती हो. वन डे व्हेन शी वाज कैप्ट इंडोर्स विद अ कॉल्ड, हर ग्रैंडमदर टोल्ड हर दैट फादर्स बर्थडे वाज नेक्स्ट वीक एंड सजेस्टेड शी शुड मेक हिम अ पिन कुशन फॉर अ गिफ्ट आउट ऑफ अ ब्यूटिफुल पीस ऑफ येलो सिल्क. एक दिन व्हेन शी वाज कैप्ट इंडोर्स विद अ कॉल्ड, जब उसको जो है घर में अंदर रखा गया था, ठंड ज़्यादा हो गई थी, उसकी दादी माँ उसको बताती हैं कि नेक्स्ट वीक जो उसके पिता का बर्थडे आ रहा है, और उसको सजेस्ट करती कि उसको एक गिफ्ट जो है अपने फादर को देना चाहिए, और वो क्या होना चाहिए, पिन कुशन कुशन देना चाहिए, और जो कि बहुत ही सुंदर येलो सिल्क का बना कर देना चाहिए. लबोरियसली विद अ डबल कॉटन द लिटिल गर्ल स्टिच्ड थ्री सेट्स, बड़ी मेहनत के साथ बड़ी डिफ़िकल्टीज़ को फेस करते हुए उस लड़की ने जो है डबल कॉटन का इस्तेमाल करके उसको तीन साइड से जो है बना करके स्टिच कर दिया. बट वट टू फिल इट विद, लेकिन उस क्वेश्चन को वो फिल किससे करती, उसके अंदर ऐसा क्या डालती, दैट वॉज द क्वेश्चन. ये एक उसके लिए क्वेश्चन था कि भी कैसे इसको जो है अंदर से फिल करूँ. द ग्रैंड मदर वॉज आउट इन द गार्डन, दादी माँ जो है बाहर गार्डन में गई हुई थी. एंड शी वॉन्डर्ड इन टू मदर्स बेडरूम टू लुक फॉर स्क्रैप्स, और फिर वो जो अपनी मम्मी के बेडरूम में जाती है कुछ स्क्रैप्स ढूंढने के लिए, कुछ जो है छोटे पीसीज क्लॉथ के, छोटे पीसीज पेपर, ये सब जो है ढूंढने के लिए जाती, ताकि पेपर वगैरह या छोटा कपड़ा कोई मिल जाता है तो उसको जो है पिन कुशन के अंदर डाल करके सील देगी. ऑन द बेड टेबल शी डिस्कवर्ड अ ग्रेट मैनी शीट्स ऑन ऑफ फाइन पेपर, बेड टेबल पर जो है उसने देखा कि बहुत सारी जो है अच्छी पेपर्स रखे हुए थे, शीट्स रखी हुई थी, और उनका इकट्ठा कर देती है, टोर दम इन टू टाइनी पीसेज, और उनको छोटे छोटे टुकड़ों में फाड़ देती है. एंड स्टफ डर केस, और फिर जो है अपने क्वेश्चन के अंदर उनको डाल लेती है. देन सीड ऑफ द फोर्थ साइड, और फिर जो है उसकी लास्ट साइड फोर्थ साइड को भी सील देती है और अपने पिन क्वेश्चन को तैयार कर देती है. दैट नाइट देर वॉज अ ह्यू एंड क्राई इन द हाउस, उस दिन जो है उनके घर में बड़ा हंगामा होता है, बहुत गुस्से से उसके फादर चिल्लाते हैं. फादर्स ग्रेट स्पीच फॉर द पोर्ट अथॉरिटी हैड बीन लॉस्ट, उनके फादर को जो है एक स्पीच देना था और वो जो है कहीं पर खो गया था. रूम्स वर सर्च्ड, हर कमरे को जो है ढूंढा गया. सर्वेंट्स क्वेश्चंस, नौकरों से सवाल जवाब किए गए. फाइनली मदर केम इन टू केजियाज रूम, और लास्ट में जो है केजिया की मम्मी जो है उसके कमरे में आती है. केजिया, आई सपोज यू डिडंट सी सम पेपर्स ऑन अ टेबल इन योर आवर रूम. केजिया, मैं मुझे लग रहा है कि तुमने कोई जो है मेरे कमरे में टेबल पर कोई पेपर्स वगैरह तो नहीं देखे होंगे. ओ यस शी सेड, आई टोल्ड देम अप फॉर माई सरप्राइज. अरे हाँ, मैंने केजिया जवाब देती है, अरे हाँ मैंने उन सबको फाड़ करके जो है सरप्राइज, अपने फादर को सरप्राइज देने के लिए इस्तेमाल कर लिया है. वट स्क्रीम मदर, क्या उसकी मम्मी चिल्लाती हैं. कम स्ट्रेट डाउन टू द डाइनिंग रूम दिस इंस्टेंट, अभी के अभी जो है सीधी डाइनिंग रूम में आ जाओ. एंड शी वॉज ड्रैग्ड
down to where father was pacing to and fro, hands behind his back. और उसको जो है खींच करके नीचे लाया जाता है जहाँ पर उसके फादर जो है पेसिंग टू एंड फ्रो मीन्स उस कमरे में जो है कमर के पीछे हाथ लगा करके जो है घूम रहे थे. वेल ही सेड शार्पली, वो बड़ी जो है तीखे तौर पर बोलते हैं उससे. अच्छा, मदर एक्सप्लेन, उसकी मम्मी जो है उसको सब बताती है कि जो है किस तरह से कि जिया ने पेपर्स को फाड़ करके जो है उसकी पिन कुशन में डाल दिया है. ही स्टॉप्ड एंड स्टेयर्ड एट द चाइल्ड, वो कुछ देर के लिए रुकते हैं और उस बच्ची की तरफ घूरते हैं. डिड यू डू दैट, क्या तुमने ऐसा किया है? नो, शी व्हिस्पर्ड, वो मना कर देती है. मदर गो अप टू हर रूम एंड फेच डाउन द डैम थिंग, शी सी दैट द चाइल्ड्स पुट टू बेड दिस इंस्टेंट. और फिर वो उसकी मम्मी को कहते हैं कि तुम इसके कमरे में जाओ और उस चीज़ को लेकर के आओ, बकवास चीज़ को लेकर के आओ जिसके अंदर इसने वो सब डाला है. सी दैट द चाइल्ड्स पुट टू बेड दिस इंस्टेंट, और अभी के अभी जा करके जो है उसको देखो कि बच्चे ने उसको बेड पे रखा हुआ होगा. क्राइंग टू मच टू एक्सप्लेन, शी ले इन द शेडोड रूम वॉचिंग द इवनिंग लाइट मेक अ सैड लिटिल पैटर्न ऑन द फ्लोर. वो बहुत ज़्यादा चिल्लाती है, रोती है और अपनी एक्सप्लेनेशन देना चाहती थी, सफाई देना चाहती थी. और वो एक जो है शेडोड अंधेरे कमरे में थी, वॉचिंग द इवनिंग लाइट, और शाम की अंधेरी रात में जो लाइट्स थी उनको देख रही थी. मेक अ सैड लिटिल पैटर्न ऑन द फ्लोर, और जो है फ्लोर पर जो है कुछ लिटिल पैटर्न जो है बनाती है. बहुत ज़्यादा उदास थी. देन फादर केम इन टू द रूम विद अ रूलर इन हिज हैंड्स, फिर फादर जो उसके कमरे में आते हैं और साथ में एक स्टिक लेकर के आते हैं. आई एम गोइंग टू बीट यू फॉर दिस, ही सेड, और उसको कहते कि अब मैं तुम्हारी पिटाई करूँगा इसके लिए. ओ नो नो, शी स्क्रीम्ड, वो चिल्लाती, नहीं नहीं मुझे मत मारो. हाइडिंग अंडर द बेड क्लॉथ्स, बेड के जो कपड़े थे, चद्दर थी, उनके नीचे जो छिपने की कोशिश करती है. ही पुल्ड देम असाइड, और लेकिन उसके फादर जो है उन सब कपड़ों को एक साइड में फेंक देते हैं. सिट अप, ही ऑर्डर, वो उसको कहते चुपचाप बैठ जाओ. एंड होल्ड आउट योर हैंड्स, और अपने हाथ जो है बाहर निकालो. यू मस्ट बी टॉट वंस एंड फॉर ऑल नॉट टू टच व्हाट डज नॉट बिलोंग टू यू, तुम्हें एक बार ये सिखाना ही पड़ेगा कि जो चीज़ें तुमसे तुम्हारी नहीं हैं उनको कभी भी आगे टच ना करो. बट इट वॉज फॉर यू बर्थडे, योर बर्थडे, लेकिन ये सब आपके बर्थडे के लिए था. डैम केम द रूलर ऑन हर लिटिल पिंक पाम्स, और इतने में जो है वो रूलर जो स्टिक उसके फादर लेकर के आए थे वो उसकी छोटी छोटी जो है पिंक पाम्स हथेली थी उसके ऊपर आकर के लगता है. आर्स लेटर, घंटों बाद, व्हेन ग्रैंड मदर हैड रैप्ड हर इन अ शॉल एंड रॉक्ड हर इन द रॉकिंग चेयर, द चाइल्ड क्लंग टू हर सॉफ्ट बॉडी. घंटों बाद उसकी दादी माँ जो है उसकी थोड़ी केयर करती हैं, वो उसको जो है शॉल उड़ाती हैं और उसको रॉकिंग चेयर में ले जा करके घुमाती हैं, और फिर वो अपनी दादी की बॉडी से जो है चिपक जाती है क्योंकि बहुत ज़्यादा वो डरी हुई थी. व्हाट डिड गॉड मेक फादर्स फॉर, शी सॉब्ड. सॉब्ड मीन्स सिसकियाँ लेते हुए, वो सिसकियाँ लेते हुए कहती है भगवान ने ये फादर क्यों बनाए. हेयर इज़ अ क्लीन हैंकी डार्लिंग, ब्लो योर नोज, यहाँ पर एक साफ हैंकी है उससे अपना जो है नाक साफ कर लो. गो टू स्लीप पैट, यू विल फॉरगेट ऑल अबाउट इट इन द मॉर्निंग, जाओ सो जाओ और सुबह तक तुम सब कुछ जो है भूल जाओगी. आई ट्राई टू एक्सप्लेन टू फादर बट ही वॉज टू अपसेट टू लिसन टू नाइट, मैंने पापा को भी बताने की कोशिश की थी कि मैंने वो सब यूज़ किस लिए किया था, लेकिन वो इतने ज़्यादा परेशान थे, अपसेट थे, एंग्री थे कि उन्होंने मुझे जो है नहीं सुना. बट द चाइल्ड नेवर फॉरगॉट, लेकिन वो छोटी बच्ची जो है इस वाक्य को, इस घटना को कभी नहीं भूली. नेक्स्ट टाइम शी सो हिम, शी क्विकली पुट बोथ हैंड्स बिहाइंड हर बैक एंड अ रेड कलर फ्लू इन टू हर चिक्स. जब भी अगली बार जब वो उसको देखती है अपने फादर को, वो फटाफट अपने दोनों हाथ जो है पीछे कर देती है, अपनी कमर की तरफ ले जाती है और उसके चेहरे पर जो है लाल रंग, पूरा चेहरा जो है लाल हो जाता है, उसके गाल जो है उसको देख करके लाल हो जाते हैं. इट मीन्स शी वॉज वेरी अफ्रेड ऑफ हर हिम, वो उससे बहुत ज़्यादा डरी हुई थी. लास्ट नाइट जो उसने मार खाई थी, जो स्टिक्स उसके ऊपर पड़ी थी, वो उनसे इतना ज़्यादा डरी हुई थी कि अगले दिन भी जब वो अपने फादर को देखती है तो अपने दोनों हाथ पीछे कर लेती है और सारा मुंह जो है उसका लाल हो जाता है.
द मैकडोनल्ड्स लिव नेक्स्ट डोर, और उनके अगले ही घर में जो है मैकडोनल्ड फैमिली रहती थी। दे हैड फाइव चिल्ड्रन, उनके पांच बच्चे थे। लुकिंग थ्रू अ गैप इन द फेंस द लिटिल गर्ल सो देम प्लेइंग टैग इन द इवनिंग, और जब उनकी जो दीवार थी उसमें से थोड़े से गैप में से वो उनके घर की तरफ झांकती है तो देखती है कि सारे बच्चे जो है वहाँ पर टैग खेल रहे हैं। टैग मीन्स एक दूसरे को पकड़ने का खेल। द फादर विद द बेबी माओ ऑन हिज शोल्डर, और जो मैकडोनल्ड थे वो अपने बच्चे को, छोटे बच्चे को जो है माओ जिसका नाम है उसको अपने शोल्डर्स पे लिए हुए थे। टू लिटल गर्ल्स हैंगिंग ऑन टू हिज कोट पॉकेट्स, दो छोटी लड़कियां जो है उनकी मैकडोनल्ड की कोट की पॉकेट्स को पकड़ के लटके रही थी। रेन राउंड एंड राउंड द फ्लावर बेड्स, और जो है जो फ्लावर बेड्स थी, फूलों की क्यारियाँ थी, उनके चारों तरफ जो है घूम रही थी। शेकिंग विद लाफ्टर, और बड़ी हंसी से जो है बहुत ज़्यादा खिलखिलाकर हंस रही थी। वंस ही सो द बॉयज टर्न द हॉर्स ऑन हिम एंड ही ट्राइड टू कैच देम लाफिंग ऑल द टाइम, और उसने फिर बच्चों बॉयज़ को देखा वो भी जो अपने पिता की तरफ भाग रहे थे, उनको पकड़ रहे थे, और ही ट्राइड टू कैच देम, और वो भी अपने बच्चों को जो है पकड़ने बड़े हंसते हुए उनके साथ खेल रहा था, उनको पकड़ रहा था। सो ये सब देख करके उसके मन में क्या आता है कि जो उनसे नेक्स्ट परिवार है, फैमिली है, मैकडोनल्ड फैमिली जिनके पांच बच्चे हैं, और उसमें पांचों बच्चे जो अपने पिता के साथ किस खुशी के साथ खेल रहे हैं, बच्चे अपनी मनमर्जी से जो है कहीं भी घूम रहे हैं, तो वो क्या सोचती है। देन इट वॉज शी डिसाइडेड देर वर डिफरेंट सॉर्ट्स ऑफ फादर, अब उसके दिमाग में एक दूसरी बात आती है कि दुनिया में जो अलग अलग तरह के फादर होते हैं, पिता होते हैं। इससे पहले उसने एक बार फिर सोचा था कि भगवान ने ये फादर क्यों बनाए, लेकिन आज उसने देखा कि यहाँ पर जो है दुनिया में अलग अलग तरीके के, अलग अलग तरह के जो है पिता होते हैं। सडनली वन डे मदर बिकेम इल एंड शी एंड ग्रैंड मदर वेंट टू हॉस्पिटल, और एक दिन अचानक से उसकी दादी माँ, उसकी माँ जो है बीमार हो जाती है और उसकी दादी माँ उसको हॉस्पिटल लेकर के जाती है। द लिटिल गर्ल वॉज लेफ्ट अलोन इन द हाउस विद एलिस द कुक, छोटी लड़की जो है घर में अकेली रह जाती है जो उनकी कुक थी उसके साथ, एलिस जिसका नाम है। दैट वॉज ऑल राइट इन द डे टाइम, पूरा दिन वो बिल्कुल ठीक रही। बट वाइल एलिस वॉज पुटिंग हर टू बेड शी ग्रू सडनली अफ्रेंड, लेकिन जब एलिस रात को उसको जो है सुलाने के लिए बेड पर ले जाती है वो बहुत ज़्यादा डर जाती है। वट विल आई डू इफ आई हैव अ नाइट मेयर, अगर मुझे कोई डरावना सपना आया तो मैं क्या करूँगी, शी आस्क्ड, वो पूछती है। आई ओफन हैव नाइट मेयर्स एंड देन ग्रैनी टेक्स मी इन टू हर बेड, मुझे जो है प्राय ऐसे सपने आते रहते हैं, बुरे सपने, और फिर दादी माँ मुझे अपने बेड पर लेकर के जाती हैं। आई कॉन्ट स्टे इन द डार्क, मुझे अंधेरे में मैं नहीं रह सकती हूँ। इट ऑल गेट्स विस्परी, ये जो है कैसा हो जाता है, बहुत ज़्यादा डरावना हो जाता है। यू जस्ट गो टू स्लीप चाइल्ड, सेड एलिस, एलिस उसको बोलती है कि तुम सिर्फ सो जाओ बच्चे। पुलिंग ऑफ हर सॉक्स, उसकी जुराबे निकाल देती है। एंड डोंट यू स्क्रीम एंड वेक योर पुअर पा, अपने बेचारे पा को जो है चिल्ला करके जगा मत देना। बट द सेम ओल्ड नाइट मेयर केम, द बुचर विद अ नाइफ एंड अ रॉप, और फिर वही जो है डरावना सपना उसको रात को आता है, एक बुचर कसाई एक नाइफ लेकर के, एक चाकू और एक रस्सा लेकर के जो उसको अपनी तरफ आता हुआ नजर दिखाई देता, हु केम नियरर एंड नियरर स्माइलिंग द ड्रेडफुल स्माइल, और जो है अपनी बहुत ही ज़्यादा भयानक हंसी के साथ वो हंसता हुआ उसकी तरफ बढ़ रहा था। वाइल शी कुड नॉट मूव, और वो हिल नहीं पा रही थी, कुडंट ओनली स्टैंड स्टिल, और जो है एक खड़ी भी नहीं हो पा रही थी, क्राइंग आउट, बस चिल्लाई जा रही थी, रोई जा रही थी, ग्रैंड माँ ग्रैंड माँ। शी वॉक शिवरिंग टू सी फादर बिसाइड हर बेड अ कैंडल इन हिज हैंड, और जब वो जगती है तो बहुत ज़्यादा कांप रही थी, और उसको क्या मिलता है, उसके पिता जो है एक मोमबत्ती हाथ में लिए उसके बेड के साथ में खड़े हुए थे। व्हाट्स द मैटर ही सेड, वो अपनी बच्ची से पूछते हैं क्या बात है, तुम इतनी डरी हुई क्यों हो, क्यों चिल्ला रही हो सपने में। ओ अ बुचर अ नाइफ आई वॉन्ट ग्रैनी, वो फिर जो है लड़खड़ाते हुए उनको बताती है कि एक बुचर है जिसके हाथ में नाइफ है, मुझे दादी माँ से मिलना है, दादी माँ के पास जाना है। ही ब्लू आउट द कैंडल, वो जो है मोमबत्ती को बुझा देते हैं, बेंट डाउन और नीचे झुकते हैं, कोट ऑफ द चाइल्ड इन हिज आर्म्स, और उस छोटी बच्ची को अपनी बाजुओं में उठा लेते हैं। कैरिंग हर अलोंग द पैसेज टू द बिग बेडरूम, और फिर उसको जो है
अपने बड़े बेडरूम में लेकर के जाते हैं। अ न्यूज़पेपर वॉज ऑन द बेड, बेड पे एक न्यूज़पेपर था। ही पुट अवे द पेपर, वो उस पेपर को दूर रख देते हैं। देन केयरफुली टक्ड अप द चाइल्ड, और फिर जो बड़ी सावधानी से बच्चे को बड़े प्यार से जो है कवर कर देते हैं, उसको कपड़ा जो चादर थी वो उड़ा देते हैं। ही ले डाउन बिसाइड हर, वो उसके साथ में जो है लेट जाते हैं। हाफ अस्लिप स्टिल, और अब तक वो जो है अर्ध निद्रा में, आधी नींद में आ चुके थे। विद स्टिल विद द बूचर स्माइल ऑल अबाउट हर, इट सीम्ड शी क्रेप्ट क्लोज टू हिम। अब भी जो है उस लड़के को क्या दिखाई दे रहा था, वही जो बूचर की स्माइल, वो भयानक स्माइल जो है उसके दिमाग में आ रही थी, और वो डरते हुए जो है अपने पिताजी पापा के ज़्यादा नज़दीक चली जाती है। स्नगल्ड हर हैड अंडर हिज आर्म, और अपने सिर को जो है उनकी बाजुओं के नीचे लगा लेती है। बहुत ज़्यादा हेल्ड टाइटली टू हिज शर्ट, और उनकी शर्ट को बहुत ज़्यादा टाइटली पकड़ लेती है। देन द डार्क डिडंट मैटर, शी ले स्टिल, अब उसको अंधेरे से डर नहीं लग रहा था, वो बिल्कुल चुपचाप लेटी हुई थी। हेयर रब योर फीट अगेंस्ट माई लेग्स एंड गेट दैम वॉर्म, सेड फादर, उसके पिता उसको बोलते हैं कि अपने पैरों को जो है मेरे पैरों से रब करो ताकि जो है ये जल्दी से गर्म हो जाएं। टायर्ड आउट, बहुत ज़्यादा थके हुए थे। ही स्लैप्ड बिफोर द लिटिल गर्ल, वो उस छोटी लड़की से पहले ही सो जाते हैं। अ फनी फीलिंग केम ओवर हर, और इससे उसको बड़ी हंसी आती है। पुअर फादर, बेचारे पापा, नॉट सो बिग आफ्टर ऑल, इतने भी बड़े नहीं हैं जितना मैं बड़ा राक्षस जैसा उनको, जाइंट जैसा समझती हूँ। एंड विद नो वन टू लुक आफ्टर हिम, और कोई उनकी केयर नहीं करता है। ही वॉज हार्डर देन ग्रैंड मदर, वो जो है कैसे थे, ग्रैंड मदर की तरह सॉफ्ट नहीं थे, उनसे हार्ड थे, सख्त थे। उनकी स्किन कैसी थी, बहुत ही ज़्यादा हार्ड थी, क्योंकि वो पूरा दिन मेहनत करते थे। बट इट वॉज़ ए नाइस हार्डनेस, लेकिन ये जो हार्डनेस थी वो बहुत अच्छी थी। एंड एवरी डे ही हैड टू वर्क एंड वॉज़ टू टायर्ड टू बी अ मिस्टर मैकडोनल्ड, उनको बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है जिससे वो बहुत ज़्यादा थक जाते हैं, और मिस्टर मैकडोनल्ड जो उनके पड़ोसी हैं उनकी तरह नहीं बन पाते हैं, मेरे पास साथ खेलने के लिए उनके पास टाइम नहीं होता है। शी हैड टॉर्न अप ऑल हिज टायर्ड ब्यूटीफुल राइटिंग्स, उसने तो जो है उनकी सारी ब्यूटीफुल राइटिंग्स को फाड़ दिया था। शी स्टर्ड सडनली एंड साइड, और फिर जो है वो एकदम से अचानक से उसके बारे में सोचती है और थोड़ा सा गहरी सांस लेती है, क्योंकि उसने उसको वो वाले दिन का इंसिडेंट याद आ जाता है जब उसने सारे पेपर फाड़ के जो है पिन कुशन में डाल दिए थे। व्हाट्स द मैटर, आस्क्ड हर फादर, अनदर ड्रीम, अब जो है उसके फादर उसको बोलते हैं जब उसने गहरी सांस ली अचानक से, तो उससे पूछते हैं क्या बात हो गई, कोई और सपना आ गया क्या। ओ सेड द लिटिल गर्ल, माई हेड्स ऑन योर हार्ट, आई कैन हियर इट गोइंग, और फिर वो अपने पापा से कहती है कि नहीं, मेरा सिर जो है आपके हार्ट पर है, चेस्ट पर है, और मैं आपकी जो है हार्ट की जो बीटिंग है उसको प्रॉपरली सुन सकती हूँ, हार्ट बीट को जो है प्रॉपरली सेंस कर सकती हूँ। व्हाट अ बिग हर्ट यू हैव गॉट फादर डियर, मेरे प्यारे पापा, आपका कितना बड़ा दिल है। अब जब हमने इस चैप्टर को स्टार्ट किया था तो मैंने आपको बताया था कि ये स्टोरी जो है एक ऐसी लड़की की है जो स्टार्टिंग में अपने फादर को जो है बहुत ही बुरा समझती है, लाइक अ जॉइंट, उनकी जो है बॉडी स्ट्रक्चर जो है कुछ इस तरह से एक्सप्लेन करती है जैसे कि कोई बड़े जॉइंट की तरह है, और वो उनसे बहुत ज़्यादा डरती है। लेकिन लास्ट एट द एंड ऑफ द स्टोरी ही अंडरस्टैंड्स हिम, शी अंडरस्टैंड्स हिम, और स्टोरी के एंडिंग में जो उसको समझना शुरू कर देती है। हर फादर वर्क्स होल डे वेरी हार्ड एंड नाउ शी केम टू नो दैट माय फादर कांट बी लाइक मिस्टर मैकडोनल्ड हु डजंट वर्क सो हार्ड लाइक हर फादर, जो उसके पापा की तरह इतनी हार्ड वर्क नहीं करता है। सो वी हैव कंप्लीटेड आवर चैप्टर, टुमोरो यू विल गेट PDF file for this, for the exercise of this chapter. Thank you.